ही बेहतरीन जिसे कहते हैं, बहुत ही बेहतरीन। आज का वीडियो को यहीं पे दी एंड करते हैं। वीडियोस में आपको शायद देखने को मिल सकता है कि इसका 0 to 60 कितना सेकंड में जाता है और इसका माइलेज टेस्ट भी तब तक हो गया होगा। चलिए मिलते हैं फिर से आपसे नेक्स्ट वीडियो में।